Good morning, everyone. These are the word meaning of the chapter Discovery of a Truth. So earlier we have read the summary of the chapter, in which we read that there was a king named Tutankhamun, and because of his mysterious death, this story begin. They want to know the reason of his death. After so many years, one of the archaeologists, Howard Gardner, found the body. And he chiseled away all the gold and ornament from his body, as there was the fear of looting it by the robbers. And then his mummy was King Tut's mummy was scanned, CT scanned, and they got that nothing serious happened to him. So this was the short summary of the chapter. Now we are doing some of the difficult words that we came across in our chapter. So some of them you will read and some of them you will write down in your fear notebook. So first of all, at page number 22 to 23, saga means long story of events or adventures. Next is heir means successors, jo uttaradhikari hoti hain. Was led to rest, it means died. Eventually, finally, speculated, guessed. Clues, there are some information. Precise, exact. Accurate, bilkul sahi. Jo hota hai precise ke liye. Data, account. Forensic means use of the scientific method in crime investigation. Pharaoh means title of the ancient Egyptian king. Stirred up, calls to rise. Yani ki usko upar tak uthana kya hota hai? Stirred up hota hai. Ancient, very old time. Cemetery, graveyard. Burial, ground. ठीक है, कब्रिस्तान को बोल देते हैं इसको हम. Cemetery, burial का मतलब होता है graveyard या फिर ground, उसको मतलब graveyard ground होता है. Dark bellied, bulging, मतलब फूले हुए हैं. Scattered decorous, moved fast and smoothly. Veiling, covering. Casket grey, that is the ash or a lead colored coffin. Mummy means embalmed human body or for the burial. यानी कि जब human body को हम coated करके उसको bury करते हैं, वो क्या होती है? Mummy बन जाती है. Glide it, moved. Probe, examine करना. Lingering, slow in motion. Descended, arrived, या फिर climbed down into. Cramped, small in size, सिकुड़ जाते होते cramped. Murals, wall painting होते हैं murals. Peered, वो क्या होते हैं? Looked intently, lid, उसका cover, उसका ढक्कन. Pondering, thinking very deeply. Shiver, tremble. Curse, bad luck. Antiquities, remains of the ancient time. Archaeologist, the person who discover the old and ancient things. Futile, unsuccessful. Contents, treasure. Hastily, very swiftly, very fastly. Ransacked, looted. Antiquity, long past year. Earlier I told antiquity, the things belong to the ancient times. Legend, a story, a myth. Stunning, surprising. Artifacts, things made by the human hand. Yani ki haath se bani hui kritiya. Eternal, everlasting. Resurrection, recovered from the grave. Sensation, excitement. Afterlife, next life. Yani ki life after the death. Bronze, mixture of brass and copper. Linen, cotton. Linen ka matlab hai cotton. Undergarments, underdress hote hain. Cases, boxes. Funerary matlab relating to the burial, yani ki dafn karne se sambandhit prakriyaen hoti hain ye. Coffin, the chest, yani ki wo box, wo almari in which a dead body is placed for burial, jisme ek dead body dafnane ke liye rakhi jati hai. Shroud, kafan, yani ki sheet to wrap the dead body. Adorned, decorated. Celery kya hoti hai? Ek kind of plant, podha hota hai, yani ki anaj se related hai. Petals,
लीव्स पत्तियाँ. फेडेड नॉट श्योर दैट इज नॉट क्लियर, धुंधला हो जाना होता है फेडेड. एविडेंस प्रूफ रिचुअल्स सेरेमोनियल. रेजिन्स यानी कि एक तरह का गोंद सा होता है, ये किशमिश सी होती है. सीमेंटिंग मतलब उसको बड़ा पक्का कर देना, यूनाइटिंग. लेजिटिमेट लॉफुल जो कि कानून होता, कानूनी रूप से ठीक होता है. हैमर हथौड़ा होता है. टूल फॉर ड्राइविंग नेल्स कील वगैरह गाड़ने के लिए होता है. लूजन टू सॉफ्टन यानी कि उसको ढीला करने के लिए. ब्लेजिंग स्कॉर्चिंग बहुत ज़्यादा गर्म. बज्ड का मतलब होता है मूव्ड. डिटैचमेंट अलूफनेस ऑब्जेक्टिविटी. कंसोलिडेटेड सॉलिड कर दें किसी चीज़ को. चीजल्ड अवे कट विद अ टूल यानी कि चेनी से किसी चीज़ को तोड़ना या फोड़ना. बीनीथ अंडर. ट्रंक ट्रंक क्या होता है, मेन पार्ट किसी बॉडी का. मेन पार्ट क्या कहलाता है, ट्रंक कहलाता है. सर्कमवेंटेड किसी को चीट करना, बी फूल्ड बनाना होता है. राइप्ड अपार्ट यानी कि सेपरेट करना, किसी चीज़ को छील के अलग कर देना. फैबुलसली एक्सेसिवली बहुत ज़्यादा मात्रा में. लैविश्ड गिफ्टेड, लैविश का मतलब बहुत ज़्यादा किसी को गिफ्ट वगैरह देना. रिस्टोर्ड ग्रेटली यानी कि उसको अच्छे से कुछ भी दे देना. ग्लिटरिंग शाइनिंग प्रीशियस वैल्यूबल. इनलेड इनलेड मीन्स फाइन मटीरियल इंसर्टेड, किसमें बहुत अच्छी कोई चीज़ लगा दी जाती होती है इनलेट. ब्रेसलेट्स वो ऑर्नामेंट जो कि कलाई पे बांधा जाता है. एमुलेट्स मैजिक चेन होती है, ये एमुलेट्स यानी कि ताबीज वगैरह होते हैं. शीथ्स क्या होता है, कवरिंग कोई चीज़ जैसे ढक देना होता है किसी चीज़ को. आइकॉनिक पर्टेनिंग टू एन इमेज यानी कि किसी इमेज को रिप्रेजेंट करना, किसी चीज़ को रिप्रेजेंट करने का आइकॉनिक होता है. अ मास्क कवरिंग टू कंसील द फेस, फेस को ढकने के लिए कुछ लगाना, वो मास्क करना होता है. अडोर्नमेंट्स क्या होते हैं, ऑर्नामेंट्स यानी कि आभूषण होते हैं. सीवियर्ड यानी कि कट ऑफ. रीअसेंबल्ड दोबारा उसको वैसा ही कर देना. पैडिंग फिल आउट यानी उसको भर देना होता है. कंसील्ड छिपाना. डैमेज हार्म करना. आर्कियोलॉजी द साइंस ऑफ एंशियंट रूइंस, वो साइंस जो कि पुरानी खराब हुई वस्तुओं की यानी कि पुरानी टूटी फूटी चीज़ों की जानकारी लेती होती है आर्कियोलॉजी. सब्सटैंशियली ग्रेटली. इंटरवेनिंग लाइंग बिटवीन, दो चीज़ों के बीच में जो हो कहता है इंटरवेनिंग. डिकेड्स दस सालों का एक जो समूह होता है वो होता है डिकेड्स. फोकसिंग गिविंग अटेंशन, उसके बाद फैसिनेटिंग इंटरेस्टिंग अल्यूरिंग ठीक है आकर्षित करने वाला. इंट्रीग्यूइंग सीक्रेट मिस्ट्री वाली जो चीज़ होती है वो क्या होती है, इंट्रीग्यूइंग होती है. सोफिस्टिकेटेड एडवांस्ड एनाटॉमी साइंस ऑफ बॉडी स्ट्रक्चर, जिसमें बॉडी स्ट्रक्चर की हम पढ़ाई करते वो क्या होती है, एनाटॉमी होती है. स्टार्टलिंग शॉकिंग यानी कि चौंका देना होता है. केक्स कवर करना होता है किसी चीज़ को. डायग्नोस्टिक अ सर्टेन डिजीज बाय सिम्टम्स यानी कि किसी भी बीमारी को सिम्टम देख के पहचानना होता है, डायग्नोज करना. इमेजिंग इमेजिंग क्या होता है यानी कि टेकिंग द पिक्चर्स ऑफ द इनसाइड ऑफ अ बॉडी, किसी बॉडी या अंदर की तस्वीर लेना क्या होता है, इमेजिंग इमेज क्रिएट करना होता है. स्लाइसिस पीसेस. वर्चुअल वर्चुअल मतलब दैट इज द लगभग रियल यानी कि रियल नहीं होती लेकिन वो रियलिटी के बिल्कुल करीब होती है. रिविल शो करना. लिंगरिंग रिमेन यानी कि वो ऐसे ही रह गई, रिमेन अनसोल्व जिसमें हम सोल्व नहीं कर पाते कुछ भी. डिमाइज दैट इज डेथ. रॉयल स्टैंडर्ड क्राइटेरिया यानी कि जो शाही तौर तरीके होते हैं रॉयल स्टैंडर्ड होते हैं. डेथ रेटल मौत की घंटी होती है. डायनेस्टी सक्सेशन ऑफ अ किंग यानी कि एक राजा का ही जब उत्तराधिकारी दूसरा उसी परिवार का राजा बनता है वो डायनेस्टी यानी कि साम्राज्य. पार्टिकुलर्स डिटेल. आफ्टर मैथ आफ्टर सम टाइम यानी कि इसके बाद जो होता है. फोर डिकेड्स 40 ईयर हो गया है. सक्सेडेड कम टू द थ्रोन यानी कि सिंहासन पे बैठ जाना. इनिशिएटेड जो शुरू करेगा किसी काम को वो इनिशिएटेड होता है, टू बिगिन समथिंग. प्रमोटेड एनकरेज करना किसी चीज़ को. शॉक्ड कोज डिसगस्ट बहुत ज़्यादा हैरानी
लगना, बहुत ज्यादा धक्का लगना, स्मैशिंग तोड़ देना, इमेज स्टैचूज हॉरिफिक जिससे हमें फियर होता है, कॉजिंग फियर, साइट लोकेशंस वेकी क्रेजी एक्साइटेड डिपार्टेड, ट्रेस साइन लिविंग इमेज ऑफ अम्यून, इसका मतलब क्या होता है, एक मूर्ति है जो कि सब जिंदा मानते हैं जिसको सूर्य देवता की मूर्ति बोलते हैं, रिस्टोरेशन रिस्टेब्लिशमेंट यानी कि दोबारा उसी चीज को लगा देना, रेंड रूल करना होता है, रिगार्डलेस इन स्पाइट ऑफ या किसी चीज को इग्नोर करना होता है रिगार्डलेस, स्पेकुलेशन गैस करना अंदाजा लगाना होता है, इन्वेंट्री प्रिपेयरिंग अ डिटेल लिस्ट, फेज स्टेप बाय स्टेप कितने स्टेप है कितने फेज हैं, स्कैनिंग एग्जामाइनिंग साइंटिफिकली यानी कि साइंटिफिकली जब किसी चीज़ को एग्जामाइन करेंगे वो क्या होता है स्कैन करना होता है, पोर्टेबल यहाँ से वहाँ लेके जाना इतनी ज़्यादा पोर्टेबल इतनी ज़्यादा हल्की है, इमेज पिक्चर स्लाइसेस पीसेस, इंट्रिकेट बड़ी कॉम्प्लेक्स चीज होती है इंट्रिकेट यानी कि जटिल, स्ट्रक्चर्स फॉर्म्स डिटेल डिटेल एक्साइटिंग फियर यानी कि डरावनी चीजें होती हैं डिटेल, डिटेल वैसे क्या होता है संक्षेप में किस चीज़ को बताना, एनाटॉमी पहले बता दिया जो बॉडी स्ट्रक्चर का साइंटिफिक लर्निंग होती है वो क्या होती है एनाटॉमी, प्रोब करना इन्वेस्टिगेट करना, गिल्डेड वंस वी हैव रेड ग्लाइडेड मतलब टू मूव बट दिस इज गिल्डेड यानी कि कोट करना किसी चीज़ को, पॉल बियरर दोज हू कैरी अ डेड बॉडी जो डेड बॉडी को लेके जाएगा वो क्या होते हैं पॉल बियरर होते हैं, रैम्प स्लोप फ्लाइट स्टेयर्स क्या होते हैं सीढ़ियाँ होती हैं ये, स्वर्लिंग क्या होती हैं जो सर्कुलर घूमती हैं जो गोल गोल चक्कर काटते हैं वो क्या होते हैं स्वर्लिंग होती हैं, हाइड्रोलिक जो कि पानी की सहायता से चलती हैं पानी के प्रेशर से चलती वो क्या होती हैं हाइड्रोलिक होती हैं, ट्रेलर ए व्हीकल ड्रॉन बाय अनदर वो ट्रॉली जो दूसरे उसको खींचते हैं, हेल्ड कंटेन अमर्स्ट कम आउट स्प्रिंटिंग रन वेरी फास्ट क्विट करना किसी चीज़ को छोड़ देना, नर्वसली इन फियर इवेंचुअली फाइनली सब्स्टिट्यूट करना अल्टरनेटिव होते हैं, प्रोसीजर क्या होता है कोई काम करना होता है, डाटा क्या होती है आंकड़े होते हैं ठीक है डिटेल होती हैं, फ्यूनरी क्या होता है पहले भी बताया था बरियल से रिलेटेड यानी कि दफनाने से संबंधित प्रक्रियाएँ होती हैं, एस्टोनिशिंग अमेजिंग इमेज पिक्चर स्कैटरिंग सब कुछ बिखरा हुआ, पिक्सल्स क्या होते हैं छोटे छोटे डॉट होते हैं जिसमें हमें इमेज मिलती है, टिल्टेड झुका हुआ रिवील्ड शो करना, ट्रांजेक्शन क्या होता है एक पार्ट होता है, विजिबली क्लियरली रिलीव्ड थोड़ी सी चैन की सांस लेना, डिसेंडिंग क्लाइम डाउन नीचे आना, डिपार्टेड किसी लॉन्ग लास्ट ऑफ द डेड किंग ऑफ इजिप्ट ये होता है डिपार्टेड का मतलब जो बचा हुआ था वो, कॉन्स्टलेशन अ नंबर ऑफ स्टार्स ग्रुप्ड टुगेदर तारों का एक समूह होता है कॉन्स्टलेशन जैसे ओरियन वगैरह होता है वो वाला, सो दीज आर द टेक्सचुअल क्वेश्चन दैट यू विल डू, सबसे पहले किंग टट्स बॉडी हैज बीन सब्जेक्टेड टू रिपीटेड स्क्रूटनी, किंग टट्स की बॉडी को लगातार वो क्या कर रहे हैं एक इशू बना रहे हैं ठीक है लेकिन क्यों, तो द मामी ऑफ द किंग टटनखामून हैज अर्नड वर्ल्ड वाइड फेम जो किंग टट थी उसकी जो मम्मी है उसकी जो बॉडी डेड बॉडी है वो बड़ी प्रसिद्ध हो गई थी, क्यों फॉर द रिचेज रिचेज का मतलब वेल्थ इतनी सारी धन दौलत के कारण, इट वॉज बरिड विद जो उसके साथ दफनाए गए थे, देर इज ऑल्सो स्पेकुलेशन अबाउट द मैनर ऑफ द डेथ फिर कुछ अंदाजे कुछ गैस कर रहे थे उसके डेथ के बारे में भी, एंड हिज टाइम एट द टाइम ऑफ डेथ और जब वो मरा था उस समय के बारे में भी, इसीलिए किंग टट्स की जो बॉडी है हैज़ बीन सब्जेक्टेड टू रिपीटेड स्क्रूटनी इसलिए वो बार बार आलोचनाओं का शिकार बन रही थी, बार बार वो मोशन में आ रहे थे बार बार वही चीज़ें आ रही थी, हावर्ड कार्टर्स इन्वेस्टिगेशन वॉज रिजेंटेड विरोध किया गया हावर्ड कार्टर की इन्वेस्टिगेशन का विरोध कर रही क्यों, हावर्ड कार्टर्स इन्वेस्टिगेशन वॉज रिजेंटेड बिकॉज ही यूज अनसाइंटिफिक मैथड्स एंड इलेजिटिमेट वेज क्योंकि एक तो उसने जो है गैर वैज्ञानिक तरीके यूज़ किए ना उसको मेल्ट किया ना कोई और तरीका किया और दूसरा उसने इलीगल तरीके अपनाए हैं इन्वेस्टिगेशन के दौरान,
He was focusing more on treasure and less on cultural historical aspects. यानी कि वो खजाने पे ज़्यादा ध्यान दे रहे थे, कल्चर क्या है, हिस्ट्री क्या है, इस बातों के बारे में बिल्कुल नहीं सोच रहे थे, इसलिए उसको रिजेंट किया गया, उसका विरोध किया गया था. कार्टर हैड टू चीजल अवे द सॉलिडिफाइड रेजिम्स टू रेज द किंग्स रिमेन्स. कार्टर को क्या करना पड़ा, छेनी से तोड़ फोड़ के वो गोल्ड निकालना पड़ा था, ठीक है, उस रेजिम्स से, उस बॉडी को अलग करने के लिए हावर्ड कार्टर को छेनी हथौड़े का इस्तेमाल करना पड़ गया था. क्यों? कार्टर फाउंड दैट द रिचुअल रेजिम्स हैड हार्डन. उसको उसने ये देखा कि जो रेजिम्स यूज़ की गई थी, जो चिपचिपा पदार्थ यूज़ किया गया था, वो बड़ा सख्त हो चुका है. द रिजल्ट वॉज दैट टट्स बॉडी हैड बीन सीमेंटेड. रिजल्ट ये हुआ कि टट की जो बॉडी थी वो कॉफिन से बिल्कुल चिपक गई थी, सीमेंट में पत्थर हो चुकी थी, टू द बॉटम ऑफ इज सॉलिड गोल्ड कॉफिन, उसके गोल्ड के कॉफिन के बिल्कुल बॉटम में. प्रॉपर फोर्स कुड नॉट मूव द रेजिम्स. चाहे हम कितनी भी ताकत लगाएंगे लेकिन वो रेजिम्स दूर नहीं हो सकती थी. इवन द स्कॉर्चिंग सन फेल्ड टू लूजन द रेजिम्स. यहाँ तक कि जो तपती हुई धूप थी, झुलसाती हुई जो गर्मी थी, उसने भी इस रेजिम को बिल्कुल भी नहीं पिघलाया. सो ही गॉट द रेजिम्स चीजल्ड अवे टू रेज द किंग्स रिमेन्स. इसलिए उसने क्या किया, किंग के जो बच्चा कुचा सामान था उसको दूर करने के लिए, उसको उस रेजिम से हटाने के लिए उसको छेड़ी हथौड़े से तोड़ना पड़ा. ट्रिट्स बॉडी वॉज बरीड अलोंग विद गिल्डेड ट्रेजर. ट्रिट्स की जो बॉडी थी उसको दफनाया गया था खजाने के साथ, ठीक है. इसके बारे में आप क्या कहेंगे, यानी कि पीपल ऑफ द एंशियंट इजिप्ट बिलीव्ड इन रिसरेक्शन ऑफ द डेड. जो पुराने इजिप्ट के लोग थे वो मानते थे कि जो मरे हुए लोग हैं वो लाइफ के बाद भी इन चीज़ों का यूज़ करेंगे, रिसरक्शन में, यानी कि पुनर्जीवन में विश्वास रखते थे. देयर किंग्स वर एक्सट्रीमली रिच. उनके जो राजा थे वो बहुत अमीर होते थे. सो टट्स बॉडी वॉज बरिड विद गिल्डेड ट्रेजर. इसीलिए जो टट की बॉडी है उसको भी क्या किया गया था, बहुत सारे सोने चांदी के साथ दफनाया गया था. दिस एटर्नल ब्रिलियंस वॉज मीन्ट टू गारंटी रिसरक्शन. ये जो काम वो लोग करते थे, एटर्नल ब्रिलियंस का जो वो काम करते थे, यानी कि सब कुछ दफनाते थे, इसका मतलब था कि गारंटी है कि वो ज़रूर वापस आएगा, पुनर्जन्म उसका होगा. थिंग्स ऑफ एवरी डे यूज वर ऑल्सो बरिड विद इट. ठीक है, जो रोज़ाना ज़रूरत की चीज़ें थी वो भी दफनाई गई, सोने चांदी जितनी भी चीज़ें थी वो सारी उसके साथ ही दफनाई गई थी. द बॉय किंग चेंज हिज नेम फ्रॉम टुटनखामन टू टुटनखेडन टू टुटनखामुन. क्यों चेंज किया उसने, टुटनखामुन मीन्स जो अमून गॉड की वर्शिप करेंगे वो क्या होते हैं, अमूनस होते हैं, टुटनखामुन होते हैं. इसका मतलब होता है लिविंग इमेज ऑफ अमून. ही वॉज अ मेजर गॉड इन एंशियंट इजिप्ट. में बहुत महान राजा था वो, किंग अमन हॉट ऑफ फोर. जो अमन हॉट ऑफ फोर था उसने अपने नाम को चेंज किया था अखेनेटन से, ठीक है, किस लिए, अमून गॉड की इमेज को स्मैश करके. एंड गॉट हिज टेम्पल्स क्लोज्ड, और उसके टेम्पल को क्लोज करके. टुट ओवरसो अ रिस्टोरेशन ऑफ द ओल्ड वेज. टुट ने क्या देखा कि हम ओल्ड वेज को रिस्टोर करेंगे, पुराने तौर तरीकों को वापस लेके आएंगे, इसलिए उसने सो ही चेंज हिज नेम टू एक्सप्रेस हिज बिलीफ इन अमून. इसलिए उसने ये सब चेंज किया ताकि वो अपने इस बिलीफ को, अमून गॉड में बिलीफ को एक्सप्रेस कर सके.